सो हेलो गाइस, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं कि मेरे फ़ोन पे एक इमरजेंसी अलर्ट सर्वर करके कुछ मैसेज आया है। पता नहीं ये क्यों आ रहा है। और इससे 10-15 मिनट पहले मेरे भाई के फ़ोन पे भी आया था। मैं तो कंफ्यूज हो गया था कि मैसेज आने से पहले कुछ बीप बीप सी आवाज़ आती है। तो आप टेंशन ना लें, ये बस एक ऐसा ही गवर्नमेंट के द्वारा भेजा गया एक सैम्पल टेस्टिंग मैसेज है, तो इग्नोर करें।